अगर मैं बोलूं दुनिया भर के लोग एक अजीब हमिंग साउंड सुनते हैं जिसका सोर्स आज तक नहीं मिला, तो क्या यकीन करोगे? यूके, यूएस, कनाडा, इंडिया, लाखों लोग एक लो फ्रीक्वेंसी हमिंग साउंड सुनते हैं, मोस्टली रात के टाइम। प्रॉब्लम, इसका कोई क्लियर साइंटिफिक सोर्स नहीं है। कुछ साइंटिस्ट बोलते हैं कि ये इंडस्ट्रियल वाइब्रेशंस हो सकती हैं और कुछ बोलते हैं कि अर्थ के क्रस्ट की माइक्रो मूवमेंट्स। बट सबसे वियर्ड पार्ट, ये सिर्फ 2 से 4% पॉपुलेशन को ही सुनाई देती है। मतलब साउंड एग्जिस्ट तो करती है पर सिर्फ कुछ लोगों के दिमाग तक पहुंचती है। सो ये नेचुरल फिनोमिना है या कुछ और? कमेंट्स में बताओ।